नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस YouTube चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है बेनाड्रिल कफ सिरप। बेनाड्रिल कफ सिरप का नाम आपने पहले भी सुना होगा। बहुत सारे लोगों ने पहले भी इस कफ सिरप का इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए आज हमने इस वीडियो को बनाया है। दोस्तों, ये बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या होना, गले में कंजक्शन, खराश होना, छाती में बलगम होना, ये सारी समस्याएं सामने आती हैं। तो अगर आप लोग भी इन सारी समस्याओं से पीड़ित हैं तो हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप लोग इस मेडिसिन के बारे में, इस कफ सिरप के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले सकें, जान सकें और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा भी उठा सकें। बात करेंगे दोस्तों बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में, तो ये कफ सिरप आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप लोग इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑनलाइन भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं इसके होने वाले बेनिफिट के बारे में, इसके होने वाले फ़ायदों के बारे में। बहुत सारे लोगों को खांसी की समस्या रहती है। खांसी करते हुए सारी सारी रात निकल जाती है, वे सो भी नहीं पाते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को चेस्ट में कंजक्शन होना, जकड़न होना, ये समस्या रहती है। सांस की समस्या रहती है, लंबे लंबे सांस आना या फिर सांस लेने में तकलीफ़ होना। बहुत सारे लोगों को इसके अलावा गले में खराश होना, ये समस्या रहती है। तो इन सारी समस्याओं में आप लोग बेनाड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं तो ये कफ सिरप आपकी खांसी को कम करेगा, बंद करेगा। इसके अलावा जो बलगम है उसे भी बाहर निकालेगा। बहुत ही बेहतरीन ये मेडिसिन है, बहुत ही बेहतरीन ये कफ सिरप है। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें डिफाइनडिनामिन हाइड्रोक्लोराइड के साथ पड़ा हुआ है 14 मिलीग्राम में, एमोनियम क्लोराइड पड़ा हुआ है 138 मिलीग्राम में, सोडियम सिट्रेट 57.03 मिलीग्राम में, इथेनॉल पड़ा हुआ है 95% में। तो दोस्तों, ये जो सारे कंपोनेंट इसमें डले हुए हैं बहुत ही शानदार है, बहुत ही बेहतरीन है। इनका अगर आप लोग लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपको इसका सिरप का बहुत ही अधिक फ़ायदा मिलेगा। कितनी भी आपकी पुरानी खांसी है उसे ये हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगा। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो 99 रुपीज़ यानी कि 99 रुपये में आपको ये मेडिसिन कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 से 2.5 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें। दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में। तो जॉनसन्स एंड जॉनसन्स प्राइवेट लिमिटेड का बहुत ही शानदार बेहतरीन ये प्रोडक्ट है। अब बात करेंगे दोस्तों इसका यूज़ करने का क्या तरीका है। तो दोस्तों, अगर आप एडल्ट हैं तो आपको 2 चम्मच सुबह, 2 शाम, दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करना है। दोस्तों, ठंडे पानी के साथ अगर इसका सेवन करते हैं तो आपको इसका ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिलेगा, इसलिए गुनगुने पानी के साथ ही इसका सेवन करें। दोस्तों, इसके अलावा अब बात करेंगे कि आपको इसके साथ क्या क्या सावधानियां बरतनी हैं, क्या क्या आपको इसके नुकसान मिलेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे इसके साथ सावधानियों के बारे में। तो दोस्तों, आपको खट्टी चीज़, तली चीज़, दही, लस्सी, इन चीज़ों का आपको परहेज करना है। उसके बाद ये मेडिसिन आपको लेनी है। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा मात्रा में करते हैं तो ये आपके लीवर को डैमेज कर सकती है, आपकी किडनी को ख़राब कर सकती है और आपके शरीर में एलर्जी भी कर सकती है। तो दोस्तों, मेडिसिन का सही तरीके से इस्तेमाल करें, गलत तरीके से इस्तेमाल ना करें। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये मेडिसिन किसी और के भी काम आ सके, कोई और भी इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सके। अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साइड में जो बेल आइकन, घंटे का निशान है, उस पर ज़रूर क्लिक कर लें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।